अरे डब्लू बबलू नहीं आए आज स्कूल। नो आज नहीं आए, वो पता नहीं कहाँ है। घर तो पता करवाओ उनके। घर करा तो था फोन, वो तो कह रहे हैं घर से तो निकले हुए हैं। अच्छा चलो 2 रिक्शे लेके आओ तुम, हम देख के आते हैं कहाँ है वो नालायक। रिक्शा चलोगे? कहाँ जाना है? दोनों रिक्शे चाहिए हमें। हाँ चलेंगे, मैडम को लेके जाना है और 2 बच्चों को लेके आना है। ठीक है चलेंगे, रिक्शे चलो। मैडम दोनों रिक्शे आ गए हैं, बताओ अब क्या करना है? करना क्या है? बबलू डबलू को ढूंढ के लाते और उनकी पिटाई करते। बबलू डबलू ने तो नाक में दम कर रखा है। घर वाले पता नहीं कैसे करते होंगे। मैडम सवारी तो एक ही, रिक्शा 2 क्यों मंगाए हैं? अरे 2 बच्चों को ढूंढ के लाना है। हाँ इसलिए दूसरा रिक्शा मंगाया है, एक में तो आ नहीं पाते। अरे बंदर मामा, वो दोनों नालायक कहाँ हैं? बबलू डबलू। वो दोनों तो घूमने गए हैं, कीचड़ में खेल रहे हैं। अच्छा कीचड़ में घूमने की जगह है? तुम समझाते नहीं हो उन्हें? अरे समझाया तो बहुत था, क्या करूं, मानते हो जब ना। चलो रिक्शा उधर चलो, शायद इधर लगते हैं। अरे नालायको तुम उल्टा होकर क्या कर रहे हो? कीचड़ में छुप के बैठे हो यहाँ, ऐसे कोई नहाता होगा? ऐसे खेलते उल्टे होकर छुप के बैठे हो जिससे कि मैडम को ना पता चले। चलो आज तो स्कूल लेके ही जाऊंगी तुम्हें, खूब छिप लो तुम। नहा धो कर तैयार हो जाओ, तो मैं लेके चलूंगी, रिक्शा लाई हूँ, दोनों को लेके चलूंगी। कब तक छुप के बैठोगे? नहा धो के बबलू डबलू बैठ गए हो? चलो बच्चों रिक्शा में बैठो। बबलू डबलू बैठ गए हैं दोनों। रिक्शा देखते रहना, ये दोनों बड़े नालायक हैं। हाँ उतर के ना भाग जाएं, पीछे देखते रहना। चलो तुम आगे आगे चलो, पीछे मैं देख रही हूँ। हाँ ये दोनों इतने नालायक हैं, इन्होंने सिर में दर्द कर रखा। इनके पापा एडमिशन तो करा के हमारे सिर में दर्द कर दिया ना। बबलू डबलू स्कूल आ गया है, चलो उतरो। बबलू डबलू को भी उतारो, इन नालायकों को सिखाना पड़ेगा कुछ। आज इनकी पिटाई लगानी पड़ेगी जब ये सुधरेंगे। हाँ बड़ा नाक में दम कर रखा है। जब छुट्टी हो जब आ जाना लेने इन्हें। बच्चों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और लाइक करो जल्दी जल्दी। हाँ देरी मत करो, पार्ट 2 भी आएगा इसका। चलो पढ़ो, अब पढ़ना शुरू कर दो। मैडम बहुत खुश है। अरे क्या करूँ, सुबह से ढूंढने लग रही हूँ इन्हें, हम मिले जाके। चलो मिल तो गए हैं, बच्चे हैं सुधर जाएंगे। अरे सुधर क्या जाएंगे, हमें सुधार देंगे ये। चलो